अरे, आप तो फेमस सेलिब्रिटी पीडियाट्रिशियन डॉक्टर चर्पी किड डॉग है ना? मैं आपका फैन हूँ और आपके सारे वीडियोस देखता हूँ। Thank you for appreciation and support. मैडम, अब आप मिल ही गई हैं तो मेरी एक मेडिकल क्वेरी का आंसर ही कर दीजिए। Sir, hope you understand. मैं ऑफ ड्यूटी समय में मेडिकल एडवाइस देने को अनप्रोफेशनल एक्ट मानती हूँ। हाँ, क्वेरी का एजुकेशनल एस्पेक्ट जरूर डिस्कस कर सकते हैं। जी, मेरे 3 साल के पोते को कभी कभी छींक और खांसी आ जाती है। ये ही कोई 2-3 दिन में एक बार, और कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा क्यों? ये भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। छींक और खांसी हमारी सांस के रास्तों की रक्षा के लिए जोरदार नेचुरल रिफ्लेक्सेस हैं। सांस के रास्तों में किसी भी तरह की इरिटेशन महसूस होने पर कभी-कभी इनका आना नॉर्मल है और स्वस्थ शरीर की निशानी है।